विशिंग यू अ वेरी हैप्पी न्यू ईयर। आपने आज तक कभी बत्तख को गाना गाते हुए नहीं देखा होगा। ऐसे ही गाना ये बचपन में भी गाती थी। इस वीडियो में हमारे साथ आप देखिएगा क्या चटर पटरा अंगीठी में से निकल रही है चिंगारियां। वाओ, ऐसा लग रहा है झिलमिल लाइट से जली हो तो अंगीठी को मजा जा रहा है। मैं रियली यार, बात तो सही है। कितनी अच्छी लग रही है इस टाइम। गरम गरम लपटे आती, जैसे मैंने बलूदा डाला इसमें लपटे उठी। क्या बात है। A few moments later. मैं आपको दिखाना चाहता हूँ इनकी वो वाली वीडियो जब ये छोटी थी। बड़ा अच्छा गाती थी मैंडोलिन गिटार के साथ। अच्छा, मेरा छोटा बेटा जेसन के साथ ये गा रही है उस टाइम। क्या बात है सर। मजा आया और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूं। अब भी देखिएगा, दे वांट टू सिंग इन द सेम मैनर। थोड़ी बड़ी हो गई अभी और आपको अच्छा लगेगा इनका गाना सुन के। बहुत अच्छा लगेगा। And Blackie, you want to say something about Christmas? The viewers are looking, their eyes are upon you. I like it. And Blackie is saying, very, very happy Christmas to you all. Is it? Oh, yes. Very good. very good. अभी मजा आएगा ना भिड़ो। क्या बात है सर। व्यूअर्स, आपने एक चीज नोट करी होगी इन डक्स को देख के, जो हमारा ब्लॉग चल रहा है। जब ये छोटी थी तब भी बड़ा अच्छा गाना गाती थी। मैंने आपको दिखाया होगा ये, शायद पहले आपने गौर ना किया हो, लेकिन अब जब ये गाना गाएं तो आप इसको कंपेयर करना कि जब इन्होंने छोटपन में गाना गाया था, जब ये छोटी छोटी लाए थे बच्चे, तब भी बड़ा सुरीले गाती थी। बात तो सही है। थोड़ी बड़ी हो गई अभी। अच्छा, and they want to say something to you regarding Christmas. They want to wish you a very happy Christmas and New Year also. तो viewers, आप इनका गाना सुनिए। क्या बात है। सुरीला गिटार पे मेरे छोटे बेटे के साथ। क्या बात है सर। They want to say something through a song. आप देखिएगा, गिटार पे फिर से गाएंगे मैंडोलिन के साथ। अच्छा, God bless you all. म्यूजिक
तेजस्वी लोग हैं हमारे पास, कितने शानदार विचार रखते हैं जी।